الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وعن ابن عباس رضي الله عنهما وعن ابن مسعود رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يؤتى بالجسر فيجعل بين ظهري جهنم رواه الإمام البخاري قال الإمام النووي رحمه الله وقد أجمع السلف على إثباته سأل يهودي رسول الله صلى الله عليه وسلم أين يكون الناس يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم في الظلمة دون الجسر رواه الإمام مسلم رحمه الله وقال عليه الصلاة والسلام فيأتيهم الجبار في صورة غير صورته التي رأوه فيها أول مرة فيقول أنا ربكم فيقولون أنت ربنا فلا يكلمه إلا الأنبياء فيقول هل بينكم وبينه آية تعرفونه فيقولون الساق فيكشف عن ساقه فيسجد له كل مؤمن ويبقى من كان يسجد لله رياء وسمعة فيذهب كيما يسجد فيعود ظهره طبقا واحدا ثم يؤتى بالجسر فيجعل بين ظهري جهنم قلنا يا رسول الله وما الجسر قال مدحضة مزلة عليه خطاطيف وكلاليب وحسكة مفلطحة لها شوكة أقيفاء تكون بنجد يقال لها السعدان المؤمن عليها كالطرف وكالبرق وكالريح وكأجاويد الخيل والركاب فناج مسلم وناج مخدوش ومكدوس في نار جهنم حتى يمر آخرهم يسحب سحبا رواه الإمام البخاري رحمه الله تمام تعريف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا بنائی انسانوں کو پیدا کیا آسمان سے کتابیں اتاری پیغمبروں کی بعثت فرمائی قیامت کا دن رکھا جنت و جہنم کو پیدا کیا اور جنت
का रास्ता और जहन्नम का रास्ता अपने बंदों को बता दिया। सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, सलातु सलाम इसके बाद अल्लाह के आखिरी नबी इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाते ग्रामी पर, कि जिन्होंने अहादीस मुबारका में अपनी उम्मत को जन्नत का रास्ता दिखाया और जन्नत में जाने वालों के औसाफ को बयान किया। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حمد و صلات کے بعد آج 26 رجب 1442 ہجری مطابق 10 مارچ 2021 عیسوی آپ کی خدمت میں ये सिलसिला पेश है मुख्तलिफ वसाइल पर, मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर, जिसका मौजू जैसा कि आप जानते हैं मौत से जन्नत तक का सफ़र। पिछले दर्स में हम हौद और कौसर के बारे में बयान किए और बताया कि हौद जो नबी अलैहिस्सलाम के लिए मुकर्रर होगा मैदान हशर में कैसे होगा, प्यारे नबी सल्लम किन लोगों को पानी पिलाएंगे और उस पानी की सिफात क्या हैं, और कैसे उन लोगों को जो मुर्तद हो गए या जिन्होंने दीन में बिदअत का काम किया उनको धुतकार दिया जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम उनको पिलाएंगे भी नहीं, फरिश्ते उनको रोक देंगे। नबी अलैहिस्सलाम अपनी नबी अलैहिस्सलाम बयान करेंगे कि इनको दूर कर दो जिन्होंने मेरे दीन में तब्दीली की, सुन्नतों की मुखालफतें की। उसके बाद पुल सिरात पर गुज़रना सबके लिए तय है, कुछ लोग नजात पाएंगे, कुछ लोग आराम से जाएंगे, कुछ लोग ज़ख्मी होकर जाएंगे, तो कुछ लोग कटकर जहन्नम की आग में गिर जाएंगे। आज की इस नशिस्त में हम आपकी खिदमत में पुल सिरात और उसके मुतालिक क्या कुछ आया है, कुछ अहम सवालात पुल सिरात के मुतालिक, और उसके बाद एक और एक पुल होगा जिसको कंतरा कहा गया, जिसका माना पुल ही का है, वो इंशाल्लाह हम बयान करेंगे। आज के इस दर्स में कुछ अहम सवालात का जवाब दिया जाएगा या सवाल जवाब की शक्ल में हम इंशाल्लाह आपको बातें बयान करेंगे। पुल सिरात क्या है, पुल सिरात पर ईमान लाना क्या वाजिब है और उसकी दलीलें, पुल सिरात कब नसब किया जाएगा, पुल सिरात की क्या सिफात हैं, गुज़रने वालों की कितनी किस्में होंगी, फिर नजात पाने वाले कैसे गुज़रेंगे, सबसे पहले कौन पार होंगे और उस वक्त का मंज़र कैसे होगा, फिर उसके बाद एक और एक पुल जो होगा उसके मुतालिक, जो जहां जन्नत में दाखिल होने से पहले लोगों को बदले दिए जाएंगे और उनके मामलात क्लियर किए जाएंगे, तो उसका ज़िक्र इंशाल्लाह। तो इन उमूर पर मुश्तमिल आज की नशिस्त है, तवज्जो से समात फरमाइए। सबसे पहली बात, जो पहला सवाल हमने किया कि पुल सिरात क्या है, पुल सिरात इसकी तारीफ ये है, सिरात लफ्ज़ आया है, सिरात का माना पुल के होते हैं और उर्दू में उसको चूँकि पुल सिरात कहते हैं, जैसे आबे जमजम का पानी, हालांकि आप भी पानी को कहते हैं, तो पुल सिरात का मतलब क्या है या सिरात का मतलब, वो पुल जो जहन्नम की पुश्त पर डाला जाएगा, और ये एक गैबी चीज़ है जिसका ज़िक्र किताब व सुन्नत में मौजूद है, और ये जो है नीचे जहन्नम होगी उसके ऊपर पूरा एक लंबा पुल होगा जो फैला हुआ होगा, और अगले पिछले सारे लोग, सारे इंसान, कोई बचा नहीं होगा, सारे इंसान अच्छे बुरे सब वहाँ पर आएंगे, और ये जन्नत में दाखिल होने वालों के लिए पहला रास्ता होगा जिससे गुज़रना होगा।
क्या पुल सिरात पर ईमान लाना वाजिब है? जी हाँ, पुल सिरात पर ईमान वाजिब है, इसलिए कि हमें कुरान और हदीस में इसकी दलीलें मिलती हैं और ये गैबी उमूर में से है जो क़यामत के दिन होने वाली है चीज़। पुल का नसब किया जाना, उस पर से गुज़रना ये तय है। इसकी दो दलीलें आपकी खिदमत में मैं पेश करूँ, एक कुरान में आए कुरान की आयत सूरह मरियम की और दूसरी सही बुखारी की हदीस। सूरह मरियम की आयत है, अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا। तुम में से सबको पुल पर आना है, सबको पुल से गुजरना है, ये तुम्हारे रब का यकीनी फैसला है, फिर हम नजात देंगे उन लोगों को जो अल्लाह से डरे और ज़ालिमों को जहन्नम में कटा कर गिरा देंगे। अक्सर मुफस्सरीन ने इस आयत की तफसीर में ये बात बयान फरमाई, यहाँ जो अल्लाह ने बयान फरमाया कि वा इल्ला वारिदुहा, हालांकि वरूद का मतलब होता है आना, वारिद मतलब वारिद होना, आना, तो पुल पर सबको आना है जो मतलब है, उसके बारे में अब्दुल्लाह बिन मसूद रदी अल्लाह अन, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा वगैरह से मनकूल है। और अक्सर मुफस्सरीन ने यह बात बयान की है कि यहाँ इससे मुराद आना नहीं है पुल पर, बल्कि पुल से गुजरना। ये अल्लाह ताला का फैसला है कि हर इंसान को वहाँ से गुजरना है, हर इंसान को वहाँ से गुजरना है, ये तयशुदा अम्र है। अहले तक्वा नजात पाएंगे और अहले फिस्क व फुजूर परेशान होंगे, अहले कुफ्र व शिर्क कटकर गिर जाएंगे जहन्नम में। हदीस से भी इसकी दलील मिलती है, बुखारी शरीफ की हदीस का एक टुकड़ा है जिसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, थुम्मा युता बिल जिस्र फयुजअलु बैन ज़हरी जहन्नम, फिर पुल को लाया जाएगा। कब लाया जाएगा आगे बताया जा रहा, पुल को लाया जाएगा और लाकर जहन्नम की पेट पर, जहन्नम की पुश्त पर उसको रखा जाएगा। इस हदीस को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने रिवायत किया है। अहलुस्सुन्ना वल जमा सूरह मरियम की आयत और भी बाज़ आयात और बुखारी शरीफ की एक हदीस जो अभी मैंने पढ़ी और इसके अलावा वो अहादीस जिनमें पुल सिरात का जिक्र है, इसको सामने रखते हुए कहते हैं कि ये साबित है और ये होने वाली चीज़ है और इस पर ईमान लाना वाजिब है। इमाम अबू अम्र अद्दानी रहमहुल्लाह बयान फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने कुरान की मुतअद्दिद आयतों में पुल का जिक्र किया है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतवातिर अहादीस मौजूद हैं जिसमें पुल का जिक्र है और लोगों को कैसे वहाँ पर परेशानी होगी, जो जालिम होंगे गुनहगार होंगे, इसका भी जिक्र आया है। इसी तरीके से इमाम नववी रहमहुल्लाह बयान फरमाते हैं, सलफ़ सालहीन का इस बात पर इजमा है कि पुल होगा और उस पर ईमान लाना वाजिब है। इसके बाद पुल सिरात कब नसब किया जाएगा, इस सिलसिले में सही बुखारी की हदीस बयान करने से पहले मैं सही मुस्लिम की एक हदीस को बयान कर दूं और उससे सही मुस्लिम की जो रिवायत मैंने पढ़ी जिसमें यहूदी ने नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सवाल किया, उससे भी पुल की दलील मिलती है। एक यहूदी ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया था और यह हदीस इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने अपनी सही में जिक्र की है कि लोग उस वक्त जब ज़मीन बदल दी जाएगी और आसमान भी बदल दिए जाएंगे कहाँ होंगे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका जवाब दिया, वो लोग पुल के पास अंधेरों में होंगे, तारीकी में होंगे, जिस्र के पास। इस हदीस को इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने रिवायत किया है। यहूदी का यह सवाल कि क़यामत का दिन जिस दिन ज़मीन बदल दी जाएगी, आसमान भी ये नहीं होगा, यह आसमान ये नहीं होगा, ये ज़मीन नहीं होगी, जो हमने बता दिया आपको बहुत पहले, तो लोग वहाँ कहाँ होंगे जब ज़मीन भी नहीं होगी, आसमान भी दूसरा होगा, ज़मीन भी ये नहीं रहेगी, आसमान भी नहीं रहेगा। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि लोग पुल पर होंगे अंधेरे। आइए इसके बाद ये पुल कब नसब किया जाएगा, ये जो पुल जहन्नम की पुश्त पर होगा ये कब रखा जाएगा, इस सिलसिले में हमें सही बुखारी की हदीस मिलती है
जो बहुत अहम तरीन हदीस है, अल्लाह ताला जब अगलों को पिछलों को जमा करेगा क़यामत के दिन, जो हमने पढ़ लिया, लोगों का हश्र होगा, काफिरों को पकड़कर जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा और सिर्फ मुसलमान बाकी रहेंगे, मोमिन बाकी रहेंगे जो अपने रब का इंतज़ार करेंगे। वहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, फ़यातीहिमुल जब्बार, तो अल्लाह जब्बार, अल्लाह रब्बुल आलमीन, जब्बार अल्लाह के नामों में से एक नाम है, अल्लाह ताला एक ऐसी शक्ल में आएगा जिस शक्ल को मुसलमानों ने मोमिनों ने नहीं जाना, नहीं देखा होगा, या पहली मर्तबा जो देखा उसके अलावा दूसरी शक्ल में अल्लाह तबारक व तआला आएगा। हदीस के ये अल्फाज है बुखारी के, फ़यातीहिमुल जब्बार फ़ी सूरतिन गैर सूरतिही अल्लती रऔहु फ़ीहा अव्वल मर्रा, पहली मर्तबा मोमिनों ने जो अल्लाह को देखा जिस शक्ल में, उसके अलावा दूसरी शक्ल में अल्लाह रब्बुल आलमीन आएगा मोमिनों के पास और आकर कहेगा, अना रब्बुकुम, मैं तुम्हारा रब हूँ। वो लोग कहेंगे, अंता रब्बुना, तुम हमारे रब हो, लोग कहेंगे, तो उस वक्त सिर्फ अंबिया बात करेंगे। नबी सल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाएगा, हल बैनकुम व बैनहु आयतुन तअरिफूनह, क्या तुम्हारे और रब के दरमियान कोई निशानी है जिसको देखकर तुम अपने रब को पहचानोगे, क्या तुम्हारे और रब के दरमियान कोई निशानी है जिसको देखकर तुम अपने रब को पहचान लोगे? तो वो लोग कहेंगे, असाक पिंडली, वो लोग कहेंगे असाक पिंडली, फयक्षिफ अनसाक ही, तो अल्लाह ताला अपनी पिंडली खोलेगा, फयसजुदु लहू कुल्लु मोमिन, हर मोमिन अल्लाह को सजदा करेगा, और बाकी रह जाएंगे वो लोग जो दुनिया में अल्लाह को सजदा करते थे इखलास के साथ, नहीं दिखावे के लिए, रियाकारी के लिए, वो लोग बाकी रह जाएंगे। तो क्या होगा, वो लोग सजदा करने के लिए जाएंगे जो रियाकार दिखावे वाले वो लोग होंगे, वो लोग सजदा करने के लिए जाएंगे तो उनकी पीठ सीधी हो जाएगी, बिल्कुल खड़ी हो जाएगी, और वो लोग सजदा नहीं कर पाएंगे। हदीस को मुकम्मल करने से पहले बता दूं, इस पिंडली का जिक्र कुरान की आयत में मौजूद है, और ये पिंडली खोली जानी जो सही बुखारी की इस हदीस में हम पढ़ रहे हैं, इसका जिक्र कुरान की आयत में मौजूद है। अल्लाह ने फरमाया, यौम युक्शफु अन साक़िन व युदऊना इला सुजूद फला यस्ततिउन व कद कानू युदऊना इला सुजूद व हुम सालिमून, ये कुरान की आयतें हैं जिनमें, जिसका मतलब ये है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला अपनी पिंडली खोलेगा और सजदे के लिए बुलाया जाएगा, जो दुनिया में अल्लाह को सजदा करते थे वो करेंगे, और जो दुनिया में सजदा नहीं करते थे अल्लाह को इखलास के साथ, वो लोग नहीं सजदा कर पाएंगे। यौम युक्शफ अन साक व युदऊना इला सुजूद फला यस्ततिउन, कुछ लोग इस्तेआत नहीं रखेंगे, वो चाहेंगे कि अल्लाह को सजदा करें लेकिन नहीं कर पाएंगे, क्यों, उनकी जैसा कि हदीस में है कि तबकन वाहिदा, बिल्कुल उनकी रीढ़ की हड्डी या पीठ की हड्डी जिससे इंसान जो जिसको मोड़ता है झुकने के लिए, सजदा करने के लिए, वो टाइट कर दी जाएगी, ये सजा होगी, क्यों, वक़द कानू युदऊना इला सुजूदी व हुम सालिमून, सही सालिम थे दुनिया में, अल्लाह को सजदे करने के लिए बुलाया जाता था, हयाल अस्सलाह हयाल अल्फला, लेकिन ये इखलास के साथ अल्लाह को सजदा नहीं करते थे। आइए हदीस मुकम्मल कर लें, नबी अलैहिस्सलाम सलाम फरमाते हैं, तो ये रियाकार लोगों का मामला होगा। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम युता बिल जिस्म, फिर उसके बाद पुल को लाया जाएगा। ये जवाब है उस सवाल का कि पुल सिरात कब लाया जाएगा, फिर पुल सिरात को लाया जाएगा, फयुजअलू बैन ज़हरई जहन्नम, और जहन्नम की पुश्त पर उसको रखा जाएगा। उसके बाद हदीस मुकम्मल है इलाखिल हदीस, जिसमें फिर आगे जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने जिक्र किया कि या रसूल वो पुल क्या होगा, तो आपने उसकी मज़ीद वजाहत की कि वो पुल कैसे होगा, उस पुल पर क्या क्या होगा, कांटे होंगे वो पुल, कदम लोगों के कदम नहीं जमेंगे वहाँ पर, ये है वो पुल, और जिस पर जो है नुकीले कांटे होंगे और जो और काटने वाली चीज़ें होंगी, बिल्कुल सादान दरख्त के जैसे कांटे होते हैं उस तरीके से, और मोमिन जो है वहाँ से गुजर जाएंगे, कोई पलक झपकने के बराबर, कोई क्या कहते हैं बिजली के जैसे, कोई तेज़ हवा के जैसे, कोई तेज़ रफ्तार घोड़ों के जैसे, कुछ लोग नजात पाएंगे सलामती के साथ, कुछ लोग नजात तो पाएंगे लेकिन कट कट कर यानी ज़ख्मी होकर, और बाज़ लोगों को जहन्नम में फेंक दिया जाएगा।
यहाँ तक के आखिरी आदमी जो गुजरेगा वो घसीटता हुआ वहाँ से घसीटते हुए गुजर जाएगा। इस हदीस को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने रिवायत किया है। आगे अगला मसला, पुल सिरात की क्या सिफात है। यही जो हदीस अभी मैंने बुखारी की पढ़ी, इस हदीस में पुल सिरात की सिफात नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई है। मदहवतुल मजिल्ला एक लफ्ज़ आता है जिसका माना यह है कि वहाँ कदम नहीं जमेंगे लोगों के। वो पुल ऐसा पुल होगा तेज़, इतना तेज़ जो बाल से बारी, जैसा कि एक साहबी का कौल है अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु का, तकरीबन कहते हैं कि मुझे ये बात पहुंची है कि जी अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस है, सही मुस्लिम की हदीस जिसमें उसकी सिफत हमें मालूम होती है। अबू सईद खुदरी सईद इब्न मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मुझे ये बात मालूम हुई है कि जिस्र यानी पुल जो होगा पुल सिरात, अदक्कु मिन अश्शारा व अहद्दु मिन अस्सैफ, बाल से बारीक और तलवार से ज़्यादा तेज। इस हदीस को इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने रिवायत किया है। और इसके अलावा जो सही बुखारी की हदीस हमने पढ़ी उसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो अल्फाज बयान किए हैं जिसमें हमें सिफात मालूम होती हैं यानी कैसा होगा ये पुल, उसमें यह है कि वहाँ कदम जमेंगे नहीं लोगों के, कोई टिक नहीं पाएगा, और इसी तरीके से उसके दो बाजू होंगे पुल के, दाएँ बाएँ, जैसा कि उस अहमद की हदीस में भी उसका जिक्र मिलता है कि उसके दो तरफ होंगे, दो तरफ होंगे उसके, दो किनारे कहें आप, दो किनारे होंगे उसके, इस तरफ एक इस तरफ एक, या उधर एक इधर एक। अलैहि खतातिफ जो और अल्लाह के रसूल ने इस हदीस में बयान फरमाया इस पुल की सिफत के बारे में, तो वो ये है कि बड़ा तेज़ होगा ये पुल, यानी जैसे तलवार तेज़ होती है वैसे, और कलालीब का लफ्ज़ आया है जिसके बारे में इमाम नौवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कलालीब का मतलब वो लोहा जो टेढ़ा होता है और गोश्त को खाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे बकरा है आपके सामने या गोश्त है, उसको वो जो चाकू जो टेढ़ी होती है जिससे आप चुभाएं उसको, काटें गोश्त को खाने के लिए और काट कर जो है आप उसको इस्तेमाल करें, जो तेज़ धारी होती है उसमें तेज़ होता है वो, और गोश्त को काटने के बाद उसको लेकर खाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जाके कटे और उसमें रहे और आप मुंह में उसको रख सकें या खा सकें। ये लफ्ज़ का माना है जो इमाम नौवी रहमतुल्लाह अलैह या दीगर उलमा ने बयान किया है। तो ये जो है उस जब पुल के बारे में जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया उसकी बासिफात हैं जो यहाँ पर इस हदीस में बयान की गई है। उसके बाद गुजरने वालों की कितनी किस्में होंगी, तो इसी सही बुखारी की रिवायत में हमें मालूम होता है कि गुजरने वाले आप कह सकते हैं कि तीन किस्म के लोग होंगे। नंबर एक, सलामती के साथ नजात पाने वाले, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया नाजिम मुसल्लम, एक जो बुखारी की रिवायत, सलामती के साथ नजात पाने वाले। नंबर दो, नजात पाएंगे लेकिन मखदूश यानी क्या बोलेंगे उसको, जख्मी, जख्मों के साथ नजात पाएंगे, गुजर जाएंगे लेकिन जख्मों के साथ क्योंकि गुनाहों की वजह से। तीसरी किस्म उन लोगों की जो कटकर गिर जाएंगे जहन्नम, क्योंकि जहन्नम की पुश्त पर होगा, वो नजात नहीं पाएंगे, वो जो है मखदूसुन फी नारी जहन्नम, जहन्नम की आग में दाखिल कर दिए जाएंगे या फेंक दिए जाएंगे। तो ये तीन किस्म के लोग होंगे जो गुजरने वालों की किस्में हमें हदीस से मालूम होती है। फिर नजात पाने वाले कैसे होंगे, तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया नजात पाने वाले दो किस्म के होंगे। नंबर एक, नजात पाने वाले सलामती के साथ नजात पाने वाले, जैसे कि हदीसों में आया कि सबसे पहला जो ग्रुप गुजरेगा वो बिल्कुल पलक झपकने के बराबर, इंसान पलक झपकता इतनी तेज़ी से वो गुजर जाएंगे, या बाज़ रिवायतों में जैसा कि बिजली का जिक्र अल्लाह के रसूल ने किया है हदीस में, नहीं देखते हो कि बिजली कैसे आती है, आकर फौरन चली जाती है बड़ी तेज़ी से, लम्हा भर जिसको कहते हैं पलक झपकना, पलक झपकना। तो ऐसे जो है नजात पाएंगे पहली किस्म। फिर जो है सलामती के साथ नजात पाने वाले तेज़ हवाओं के जैसे, तेज़ घोड़सवार जैसे आदमी तेज़ घोड़ा गुजरता है वैसे, तो ये नजात पाने वाले पहले किस्म के। फिर दूसरी किस्म जो होगी नजात पाने वालों की, वो जो है ज़ख्मी होंगे। क्यों? ये जो कांटे होंगे जो दाएं बाएं कलालीब जिसका जिक्र आया है
जो बड़े बड़े लोग होंगे उसकी अज़मत अल्लाह ही बेहतर जानता है, उसकी तेज़ी या उसका जो चुभना होगा या जो ज़ख्मी करेंगे वो कैसे होंगे, नहीं तो इंसान के आमाल के हिसाब से उनको ज़ख्मी किया जाएगा, वो काटते रहेंगे, गुजरेंगे ये लोग लेकिन नजात पाएंगे। लेकिन कैसे, जो नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, नाजिन मखदूश, पूरे ज़ख्मों को लेकर वो नजात पाएंगे। तो ये नजात पाने वालों की शक्ल होगी। इसके बाद अगला सवाल, सबसे पहले कौन पार होंगे? तो इस सिलसिले में सही मुस्लिम की हदीस हमें मिलती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं इस हदीस शरीफ में, युद्रबु सिरातु बैन ज़हरै जहन्नम फअकूनु अना व उम्मती अव्वलु मन युजीज। इस हदीस को इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने रिवायत किया है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जहन्नम की पुश्त पर पुल रखा जाएगा, यानी पुल सिरा, सबसे पहले उस पर से गुजरने वाला मैं रहूँगा और मेरी उम्मत। ये अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं इस हदीस का मतलब ये है, यकूनु अव्वलु मन यमदी अलैहि व यक्तअहु, मतलब सबसे पहले उसको सलामती के साथ नजात पाने वाले या पार करने वाले हमारे नबी सल्लम होंगे और आपकी उम्मत सबसे पहले उस पुल से गुजरेगी, उसके बाद दीगर उम्मतों को उस पुल से जो है गुजारा जाएगा। मंजर कैसे होगा वहां पर, इस सिलसिले में बुखारी मुस्लिम की हदीस हमें मिलती है मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत कि वहां मंजर इतना भयानक होगा कि कोई भी बात नहीं करेगा, सब पर सख्तातारी होगा, बात करेंगे तो सिर्फ पैगंबर बात करेंगे और वो भी उनकी बात क्या होगी, सुनिए अल्लाह के रसूल क्या फरमाते हैं, वला यतकल्लमु यौम इदिन इल्ला रसूल, उस दिन सिर्फ पैगंबर ही, अल्लाह के रसूल अंबिया ही अलैहिस्सलाम बात करेंगे, व दावर रसूल यौम इदिन अल्लाहुम्मा सल्लम, और पैगंबरों की दुआ क्या होगी उस वक्त, देखिए कैसा मंजर होगा, सिर्फ एक ही दुआ, ए अल्लाह सलामती के साथ, ए अल्लाह सलामती, मतलब ए अल्लाह सलामती से हमको गुजार दे, हमारी उम्मत को गुजार दे। ये तमाम पैगंबरों का जो है मामला होगा जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में बयान फरमाया। इसी तरीके से तो इससे क्या मालूम है, आगे बयान करने से पहले, कि मंजर बड़ा हौलनाक होगा वहाँ। आप देखिए कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि ये पुल कब लाया जाएगा, जब अल्लाह ताला एक अलग शक्ल में आएगा और बंदों से कहेगा कि मैं तुम्हारा रब हूँ, वो कहेंगे कि तुम हमारे रब हो, फिर अल्लाह कहेगा कि तुम कैसे पहचानोगे, कोई निशानी है तुम्हारे और रब के दरमियान, वो लोग कहेंगे पिंडली, जो बुखारी हदीस मैंने पढ़ी, तो अल्लाह अपनी पिंडली खोलेगा, वो पहचान लेंगे, सजदा करेंगे अल्लाह की पिंडली को, कौन मोमिन, जो मुखलिस थे, मुवाहिद थे, और जो रियाकार थे उनके साथ तो मामला बता दिया हमने कि वो नहीं कर, उसके बाद तो ये एक बड़ा मतलब फिर पुल लाया जाएगा जहन्नम की पुष्ट पर, नीचे जहन्नम है भाई, जहन्नम की पुष्ट पर उसको नसब किया जाएगा। और जो नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं हदीस में कि कैसे कांटे होंगे और दो किनारे होंगे उसके, उस तरफ एक उस तरफ, और किस तरीके से जो है लोगों का गुजर वहाँ पर होगा, लोग परेशान हाल होंगे, क्योंकि जैसे मालूम है ना भाई, आपको जाना है क्योंकि जन्नत उधर है, समझ रहे, जन्नत उधर है, नीचे जहन्नम है, अब आपको जाना है तो पुल पार करना है, जो पार कर गया वो पहुंच गया, जो पार नहीं करेगा वो पहुंचेगा नहीं, ये है ना मसला, असल बड़ा भयानक मसला है, तो सबको टेंशन लगी रही है। जैसे ना आपके सामने अगर ये कि आपका घर कुबरी के उस तरफ है और बारिश की वजह से या तूफान की वजह से आपकी गाड़ी फंसी हुई है पुल पर, तो आपको क्या किस चीज़ की टेंशन होगी कि किसी तरीके से ये तूफान रुके, मैं मेरी गाड़ी के साथ इस पुल से गुजर जाऊं और अपने घर वालों से मिल जाऊं, मैं घर पहुंचाऊं, अपने मंजिल को पहुंचाऊं, अपने ठिकाने को पहुंचाऊं। तो आप दुनिया का ये मामला है, कितनी टेंशन इंसान को होती है अपने मंजिल पर पहुंचने के लिए, अपने ठिकाने पर पहुंचने के लिए, तो पुल सिरात और वहाँ का मामला तो अल्लाह ही मैं करूँ, इसीलिए तकवा ज़रूरी है क्योंकि तकवे से निजात होगी। कुरान की आयत मैंने पढ़ी, जो शुरू में मैंने एक आयत पढ़ी ना, सूरह, कौन सी सूरह की थी, سورة مريم كي آيات ثم ننجي الذين تقوا ونظروا الظالمين فيها جثيا
तकवे वालों को नजात मिलेगी। लिहाजा हम दुनिया में अगर तकवे की ज़िंदगी गुजारेंगे तो क़यामत के दिन जो है इस पुल से हमें नजात मिलेगी और सलामती के साथ नजात मिलेगी। एक तो गुजरना है, तय है सलामती के साथ गुजरना, और हमारा तकवा जितना ज़्यादा होगा, हमारे आमाल जितने ज़्यादा अच्छे होंगे, उस तेज़ी से हम गुजर जाएंगे। जो नबी सल्लम ने तफसीर उसकी बयान की कि बिजली के जैसे कोई गुजरेंगे, कोई तेज़ हवाओं के जैसे गुजरेंगे, कोई तेज़ रफ्तार घोड़े के जैसे गुजरेंगे। यहाँ एक और एक बात मैं आपको बताऊँ जो कि बहुत ज़रूरी है, सही मुस्लिम की हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, وَتُرْسَلُ الْأَمَانَةُ وَالرَّحِمُ فَتَقُومَانِ جَنْبَتَيِ الصَّرَاطِ يَمِينًا وَشِمَالًا। صحیح مسلم کی حدیث، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں امانت کو، امانت داری اور رشتہ داری، امانت داری رشتہ داری ان دونوں کو بھیجا جائے گا، اور یہ دونوں امانت داری اور رشتہ داری پل صراط کے دائیں بائیں کھڑے ہو جائیں گے، امانت داری اور رشتہ داری۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کیا مطلب ہے اس کا، اس کا مطلب امانت اور رشتہ داری اس کا اتنا بڑا معاملہ ہے کہ قیامت کے دن جب پل صراط ہوگا تو یہاں یہ لوگ کھڑے ہو جائیں گے، کون؟ امانت داری اور رشتہ داری، اور یہ لوگ کھڑے ہو کر بتائیں گے کہ کون امانت دار تھا، کون دھوکے باز تھا۔ امانت داری بتائیں، یہ امانت دار تھا، یہ امانت دار نہیں تھا، ان کی گواہی دیں گے، یہ خیانت کرنے والا تھا، یہ امانت دار تھا، یہ خیانت کرنے والا تھا۔ اور کون رشتوں کو، جو رشتہ داری کیوں کھڑی رہے گی، اس لیے کہ رشتہ داری بتائے گی کہ اس نے رشتوں کو جوڑا، اس نے رشتوں کو توڑا، جوڑا اس نے اور اس نے توڑا۔ تو پھر کیا ہوگا، جو حق والے ہوں گے جیسے امانت دار لوگ ہوں گے یا رشتوں کو جوڑنے والے ہوں گے، ان کے ساتھ معاملہ آسان کر دیا جائے گا اور ان کے حق میں یہ لوگ گواہی دیں گے دونوں، اور جو باطل ہوں گے یعنی جو خیانت کرنے والے لوگ، رشتوں کو کاٹنے والے لوگ ہوں گے، وہ جو ہے ان کے خلاف جو ہے، ان کے اگینسٹ میں یہ دونوں چیزیں گواہی دیں گی۔ تو اس سے ہمیں کیا معلوم ہوا کہ دنیا میں امانتیں ہوتی ہیں۔ اب اس میں امانت میں تفصیل ہے، امانت میں کئی چیزیں ہیں، جیسے میری بیوی، میرے بچے میری گردن میں امانت ہے، آپ کی فیملی آپ کی گردن میں امانت ہے، اس امانت کو آپ کیسے ادا کر رہے ہو؟ ان کی تربیت کرنا، ان کی اصلاح کرنا، ان کو دین سکھانا، ان کی دنیاوی ضروریات کو جو جائز ضروریات ہیں، اخراجات وغیرہ پورے کرنا حلال راستوں سے، یہ ذمہ داری ہے۔ اسی طریقے سے امانت میں اور بھی چیز ہوتی ہے، جیسے ہم آفسوں میں کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں ہمارے پاس چیزیں امانت کے طور پر ہوتی ہیں، یا نوکری خود ہمارے پاس ایک امانت ہے کہ بھائی آپ 30 دن میرے پاس کام کیجیے، یہ آپ کام کریں یہ آپ کی سیلری ہے، تو امانت نہیں ہے وہ، آپ کام نہیں کر رہے سیلری اٹھا رہے، آپ کام کیجیے، یہ امانت ہے۔ تو امانت کی کئی شکلیں۔ چلیے، رشتہ داری کو آپ جانتے ہیں، رشتوں کو جوڑنا عام طور پر ایک چیز ہے، میں اس کو بتاتے ہوئے آگے بیان کروں۔ عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم سے رشتہ جوڑے گا ہم سے رشتہ جوڑے گا، جو ہم سے رشتہ توڑ دے گا، ناطا توڑے، جس کو کہتے ہیں ناطا توڑنا، ہم بھی اس سے ناطا توڑیں گے۔ ہمارے پاس حیدرآباد میں مشہور جملہ ہے، وہ لگا ہم لوگوں کو نہیں پوچھتے، ہم لوگ وہ لوگوں کو نہیں پوچھتے۔ ارے بھائی، آپ کے چاچا ہیں، آپ کے ماموں ہیں، آپ کے خالوں ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، تو کہتے بھی وہ ہمیں، ہم کو نہیں پوچھتے، مطلب ہماری خیریت نہیں لیتے، ہم ان کی خیریت نہیں لیتے، یہ غلط ہے۔ رشتوں کو جوڑیے، کیونکہ کل قیامت کے دن رشتہ داری، دنیا میں تو فائدہ ہے، آپ کو پتہ ہے نا دنیا میں کیا فائدہ رشتہ داری کا، رشتوں کو جوڑنے کا فائدہ دنیا میں یہ ہے کہ عمر دراز کر دی جاتی ہے اور رزق کشادہ کر دیا جاتا ہے۔ رزق کتنی بڑی، جس کے لیے لوگ پریشان ہیں دنیا میں آج، اور ہمیشہ پریشان رہتے ہیں لوگ رزق کے معاملے کو لے کر، پیٹ کو لے کر۔ تو رشتہ داری کو جوڑنا، صلہ رحمی کرنا، یہ اتنی اچھی چیز ہے جس پر اسلام نے ابھارا ہے، جو کہ واجب ہے، اور اس کا فائدہ دنیا میں یہ ملے گا کہ آپ کو رزق کا معاملہ آپ کا آسان کر دیا جائے گا۔ قیامت کے دن اس کا بڑا فائدہ کیا ہوگا، پل صراط پر جب گزرنا ہوگا تو رشتہ داری کھڑے ہو کر جو ہے آپ کے حق میں گواہی دے گا۔ سبحان اللہ، لہٰذا رشتوں کو جوڑیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں فرمایا، رشتوں کو جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو بدلے دیتا ہے، آپ نے دعوت دی میں نے بھی دعوت دی، آپ نے کال کیا میں نے کال کیا، آپ عید پر ملنے آئے میں عید پر ملنے آئے، آپ میرے خوشی میں رہے شریک میں آپ کی خوشی میں، آپ میرے غم میں شریک رہے میں آپ کے غم، نہیں، سامنے والا، یہ تو بدلا ہے، سامنے والا کٹ کر دے، توڑ دے رشتہ، آپ جوڑے، اس کی سخت ضرورت ہے۔ رشتے بہت اہم ہوتے ہیں، رشتہ داریوں کی بڑی اہمیت ہے، اپنے رشتوں کو جوڑیے۔ اور آج ہی چونکہ آپ یہ سن رہے ہیں، یہ پل صراط کا معاملہ ہے، اللہ محفوظ رکھے ہم سب کو، اللہ ہم کو سلامتی کے ساتھ گزرنے والا جو ناجن مسلم میں بنا دے ہم سب کو، اللہ تعالیٰ ناجن مسلم، رشتوں کو جوڑیے،
जिन लोगों से आपने कत ताल्लुक किया है, बातचीत बंद है, फ़ोन कीजिए आज रात में, कल फ़ोन कीजिए उनसे, सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह, बात कीजिए, व्हाट्सअप कीजिए, या जो है मैसेज कीजिए, या वहीं रहते हैं आपके शहर में तो आप जाकर मिलिए, ओल्ड सिटी न्यू सिटी जहाँ भी होते हैं आप जाइए मिलिए, अपने रिश्तों को जोड़ने की कोशिश कीजिए। अल्लाह ताला मुझे और आपको समझने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद जो दूसरा मसला है वो ये है कि इस पुल के बाद भी एक पुल होगा, जो लोग यहाँ से गुजर जाएंगे, सालिमीन जहन्नमी तो कट के गिर कट कर जहन्नम में गिर जाएंगे, और जो लोग गुजर जाएंगे, चाहे वो मोमिनीन में से जो सलामती के साथ गुजरने वाले या तकलीफ़ के साथ गुजरने वाले, गुजरने के बाद जन्नत में दाखिल करने से पहले उनको एक पुल से गुजरना होगा, उसको कंतरा कहा गया। इस सिलसिले में जो है बुखारी शरीफ की हदीस है, सुनिए, और ये हदीस सुनकर फिर हम बात को ख़त्म करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इदा खलसल मुमिनूना, इदा खलसल मुमिनूना मिनन्नार हुबिसू बिकंतरा बैन अलजन्नति वन्नार فيتقاصون مظالم كانت بينهم في الدنيا حتى إذا نقوا وهذبوا أذن لهم بدخول الجنة فوالذي نفس محمد بيده لأحدهم بمسكنه في الجنة أدل بمنزله كان في الدنيا رواه الإمام البخاري صحيح البخاري حديث حديث الله کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب مومن لوگ जहन्नम से पार कर दिए जाएंगे, जहन्नम से नजात पाएंगे, जहन्नम के पुश्त पर पुल होगा ना, तो नजात पाएंगे, हुबिसू रोक दिए जाएंगे, कौन मोमिनीन, हुबिसू रोक दिए जाएंगे कहाँ, बेकमतरा एक पुल पर, बैनल जन्नति व नार जो दोजख जन्नत और दोजख के बीच में होगा, समझ रहे हैं बात को, पुल सिरात के हो गया गुजर, नजात पा गए। नबी सल्लम फरमाते नजात पाने के बाद एक पुल पर उनको रोका जाएगा, और ये पुल जन्नत और जहन्नम के बीच में होगा। क्यों रोका जाएगा, बदले देने के लिए, मसले हैं ना आपस में, दिल में बुराई है, हकद है, कीना कपट है, नफरत है, नेकियां थी सब लेकिन दिल साफ नहीं था, तो अल्लाह के नबी सल्लम फरमाते ये तकासूना, या इसके अलावा और भी मसले थे इनके मोमिनीन के आपस में, मवालिम कानत बैनहुम फिद दुनिया, दुनिया में इनके दरमियान मामलात दारियां थी, कुछ मवालिम थे, इन्होंने इनको बुरा बोला, उन्होंने इनकी बेइज्जती की, ये उनके पैसे बाकी, ये उनके पैसे बाकी, इन्होंने उनको कुछ कहा, इन्होंने उनकी ज़मीन ली, इन्होंने उनको वगैरह, ये आपसी मसाइल अहले ईमान के, ये तमाम मसाइल क्लियर करने के लिए उनको वहाँ रोक दिया जाएगा, ये मवालिम क्लियर करने के लिए। फरमाते हैं अल्लाह के नबी हत्ता इदा नुक्कू व हुद्दिबू, तो ये मामला चलता रहेगा उनका जब तक के क्लियर ना हो जाए चीज़। हाँ भाई अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान, क्या है मसला आप लोगों का, फातिमा आयशा क्या है भाई मसला, नहीं फातिमा ने आयशा को बुरा भला कहा था, आयशा को तकलीफ दी थी, आयशा ने फातिमा को मारा था, फातिमा ने आयशा को बुरा भला, जो भी तकलीबतें हैं, मसले मसाइल हैं, मवालिम हैं आपस में, एक दूसरे के हकूक का मामला है, ये तमाम चीज़ों को क्लियर करने के लिए उनको रोक दिया जाएगा, और जब वो सारी चीज़ें क्लियर कर दी जाएंगी, सारी चीज़ें जो है वाज़ह कर दी जाएंगी, यानी हकूक दे दिए जाएंगे सबके, या माफ़ी तलाफ़ी वाले भी मसले होंगे ये सब ख़त्म कर दिए जाएंगे, ओ दीन अलहू बिदखुल जन्ना, दिल साफ, मामला साफ, ठीक है, ज़ाहिर साफ, बातिन साफ हो गया, तो अल्लाह के उसमें फरमाते फिर उनको जन्नत में दाखिले की इजाज़त दी जाएगी, कि अब जन्नत में जा सकते हैं आप, क्योंकि अब सब क्लियर, सारे मामले क्लियर हो गए। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लम फरमाते हैं फवल्लदी नफ्सु मुहम्मदिन बियदी, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मुहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अल्लाह की कसम, तो ये मामला हो जाएगा, उसके बाद जब जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, जाओ इजाज़त है अब जन्नत में जा सकते हो, तो फरमाते हैं जैसे दुनिया में मोमिन का घर उसको मालूम था कि उसका घर कहाँ है, किस मोहल्ले में, किस एरिया में, उससे ज़्यादा आसान जन्नत में उसके घर का रास्ता उसको मालूम हो। ये हदीथ है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इसको रिवायत किया है। जिस हदीस शरीफ से हमें जो मसला मालूम हुआ, बड़ा अहम मसला, वो ये है मदालिम भी। अब ये मदालिम के बारे में इसमें तफसील है, अहले इल्म ने बयान किया है, तफसील में नहीं जाते हुए पॉइंट्स बताऊंगा। सबके दरमियान, हत्ता के जानवरों के दरमियान भी जो मदालिम है वो भी क्लियर होंगे, जैसा कि हदीसों में आया सींग वाली बकरी ने बिना सींग वाली बकरी को मारा था, तो उसके दरमियान भी फैसला किया जाएगा। हत्ता के अच्छा आपसी फैसले तो होंगे, आपसी मसाइल
एक दूसरे के, ठीक है, मोमिनों के। इसके अलावा जानवरों के, इंसानों के भी मसले हैं। अगर कोई किसी इंसान ने, अहले इल्म ने यहाँ तक इसको जिक्र किया है बस, क्या अगर किसी मोमिन ने किसी जानवर को तकलीफ दी थी तो वहाँ भी उसका भी बदला होगा। ये भी मामला क्लियर करो, अभी ये मामला बाकी है। तो मामले पूरे क्लियर जब तक नहीं होंगे उस वक्त तक जन्नत में परमिशन नहीं दी जाएगी उन मामले। इसीलिए बुखारी की मुझे वो हदीस याद आ रही है जिस हदीस में अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया कि अगर किसी का अपने भाई के साथ कोई मामला है जुल्म का, जुल्म जुल्म कई शक्ल का होता है, मारना भी जुल्म है, जलील करना भी जुल्म है, पैसे छीन लेना भी जुल्म है, जायदाद या ज़मीन उसका कोई हक मारना जिसको कहते हैं, हक हड़प करना, ये भी जुल्म है। जुल्म की कई शक्लें होती हैं, ठीक है। तो अगर किसी का किसी भाई के साथ कोई जुल्म वाला मामला है तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उसको आज ही ठीक क्लियर कर लो, आज क्लियर कर लो दुनिया में, क्योंकि कल क़यामत के दिन तुम दीनार और दिरहम देकर फिदिया में अपने उस जुल्म के मसले को या उस मामले को क्लियर करना चाहोगे तो वो मामला आपका क्लियर नहीं होगा। लिहाजा हमें चाहिए कि इस तरफ तवज्जो दें। हम जो है जुल्म, रिश्तेदारों के मामले में जुल्म होता है, अमानतों में खयानत होती है, उसके बारे में आपको बताया गया। लिहाजा पुल सिरात से नजात पाना उन लोगों के लिए है जो अहले तकवा हैं, और हम इस सिलसिले में कोशिश करें कि हमारी ज़िंदगी तकवे पर गुजरे। और मुत्तकियों के लिए जन्नत है जिसके दरवाज़े रमज़ान में खोल दिए जाते हैं, इंशाल्लाह हर साल रमज़ान में खोल दिए जाते हैं जैसे हदीसें आई हैं। तो हम तकवा इख्तियार करें ताकि पुल सिरात से नजात हमें सलामती के साथ हो जाए, और उसके बाद भी जो सेकंड पुल है ना उससे भी गुजरने के लिए आसानी से, या जन्नत में चले जाने के लिए उसके बाद वहाँ जो रोक दिया जाएगा तो हम रुकें नहीं, हम रुकें नहीं। रोका उन लोगों को जाएगा जिनके मामले होंगे, याद रखना। कुछ लोग तो ऐसे होंगे जिनके कोई भी मामला नहीं है, तो दिल को साफ रखें। जैसे सहाबा के बारे में आता सलम रात में सोते थे तो उनका दिल क्या था, साफ साफ दिल लोग थे। आप देखें उनकी ज़िंदगी को, पढ़ दिलों में हकद, जलन, हसद, बोग्ज, नफरत, इनाद दूसरों को देकर कि ये आगे बढ़ गए हम पीछे रह गए, इनके पास इतने हमारे पास, इन तमाम चीज़ों में जो है शैतान ने मुलविस कर दिया अहले ईमान को, और जिसमें हम सब एक दूसरे के जो है दुश्मन बने हुए हैं। ये तमाम मामला क्लियर करें ताकि जो है उस दिन परेशानी ना हो, क़यामत के दिन की परेशानी बहुत ख़तरनाक बने। आज माफ़ियाँ मांग लें, अपने मसाइल को क्लियर कर लें, लिया है वापस कर दें, नहीं वापस कर सकते मोहलत ले लें, वो भी नहीं हो सकता है माफ़ियाँ मांग लें। किसी के साथ कोई ज्यादती हुई है माफ़ी मांग लें, माफ़ी मांग सकते हैं, आदमी माफ़ करेगा, आप पीछे पड़े उसके माफ़ी मांगेंगे। उमर इब्न खत्ताब, अबू बकर सिद्दीक़ के वाक़यात को देखिए, कैसे एक दूसरे से माफ़ियाँ मांगते थे। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे पैगंबर हैं तो हमारे लिए उसवा हसना है। तो बहरहाल ये बहुत अहम नुक्ता है, इस तरफ तवज्जो दे रहे हैं। इसके बाद इंशाल्लाह मामला यहाँ तक ख़त्म हो गया। अब जो है अगला जो है जो आइंदा ये होगा वो जहन्नम, जहन्नम के बारे में हम इंशाल्लाह बयान करेंगे अगले दर्स में। और जहन्नम का वो सिलसिला होगा कि जहन्नम के नाम क्या हैं, जहन्नम की सिफात क्या हैं, और क्यों लोग होंगे जो जहन्नम में जाएंगे, और जहन्नम में जाने वालों की भी किस्में, बाद लोग हमेशा के लिए जाएंगे, बाद लोग एक मुद्दत के लिए जाएंगे। ये तमाम तफसीलात को लेकर हम हाजिर होने वाले हैं, जो डराने वाली चीज़ें और बड़ी ख़तरनाक किस्म की चीज़ें हैं जो कुरान हदीस में बयान की। ख़तरनाक इसलिए कि आदमी अगर पढ़े देखे जाने तो परेशान हो जाता है कि इतनी बड़ी मुसीबत जहन्नम की मुसीबत है, तो उससे बचना बहुत ज़रूरी है। और कैसे जहन्नम से बचेंगे ये भी बड़ा अहम नुक्ता है जो आएगा, सिलसिला जारी है। फिर उसके बाद हम जन्नत बयान करेंगे, जहन्नम फिर जन्नत इंशाअल्लाह, पहले बचना फिर जाना। तो बचेंगे जहन्नम से तो फिर जन्नत में दाखिल होंगे ना, इसीलिए जहन्नम को पहले फिर बाद में जन्नत को हम बयान करेंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आपको क़यामत की हौलनाकियों से, परेशानियों से, और उस दिन जो मराहिल हैं जो तय करने हैं तमाम से अल्लाह ताला हम सबको आसानी तमाम परेशानियों से बचाए, नजात हो हमारी, और अल्लाह ताला खैर खूबी के साथ हमको जन्नत में दाखिल फरमा दे। बल्कि अल्लाह से दुआ ये है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको उन 70,000 लोगों में से शामिल कर दे जो बगैर हिसाब और हिसाब की जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, और अल्लाह दुनिया में अमल करने वाला हम सबको बना दे, तकवे की ज़िंदगी गुजारने वाला हम सबको बना दे। और अल्लाह ताला रमज़ान अल मुबारक जो साया फगन है, एक महीना चंद दिन रह गए हैं, अल्लाह तुझसे दुआ है कि ये अजीम तरीन महीना हमको पाने वाला बनाए। और अल्लाह उससे पहले रमज़ान से शाबान में जो तेरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनत है कि कसरत से नफिल रोज़े रखना, ज़्यादा रोज़े रखना, इस पर भी हमको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला शाबान में भी जो एक बिदअत होती है 15वीं शाबान को, तो उससे भी हमें महफूज रखे, सुन्नत पर अमल करने वाला हम सबको बना दे। आमीन। वाखिर दुआएं रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कफारतुल मजलिस सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।